अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। और अभी बज रहे हैं रात के 3:30 और मैंने बनाई अपने लिए चाय और बनाया है ऑमलेट, क्योंकि मुझे रात के टाइम कभी कभी बहुत ज़्यादा भूख लग जाती है और काफ़ी रात हो चुकी है तो मुझे अभी भूख लगी है। और मैंने चाय बनाई है और अंडा। और अभी मैं आई हूँ बाहर, टेरेस पे आई हूँ और बारिश हो रही है और मौसम बहुत ज़्यादा ठंडा है और आपको आवाज़ आ रही होगी बारिश की भी। और अभी क्या हुआ मेरे साथ कि मैंने कपड़े धोए थे दोपहर में और मुझे पता नहीं था बारिश हुई और मेरे सारे ऊपर जो भी कपड़े रखे थे सूखने के लिए वो सारे दोबारा से भीग गए। तो फिर मैं गई थी वो उतार के साइड में रखे और सुबह फिर दोबारा से उनको धोना पड़ेगा। और अभी मैं एंजॉय करने लगी हूँ चाय। और जब बारिश हो रही हो और चाय का मज़ा ही कुछ और होता है। बारिश और चाय और फिर भूख भी लगी हो, उसके लिए मैंने सैंडविच बना के रखा है, वही ऑमलेट वाला। आपको दिखाती हूँ वीडियो की एंड में जो मैंने बना के रखा है। पहले आराम से मैं बैठ के चाय एंजॉय करती हूँ। सर्दी भी बहुत ज़्यादा है और काफ़ी दिनों के बाद बारिश हुई है, दिसंबर की पहली बारिश। और दिसंबर में जो बारिश होती है बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। और जितनी ज़्यादा ठंड होती है, जितनी ज़्यादा बारिश होती है, मुझे और ज़्यादा मज़ा आता है। पता नहीं क्यों दिल खुश सा हो जाते हैं बारिश में। अभी आपको आवाज़ आ रही होगी बारिश की और नज़र भी आ रही है आपको बारिश। और अभी मैं खाने लगी हूँ ऑमलेट और ब्रेड। और मिलूँगी आपको अगली वीडियो में ही। तब तक